Religieuze en maatschappelijke structuren zijn in India sinds eeuwen sterk en onverbrekelijk verbonden met het dagelijkse leven. Invasies, politieke omwentelingen, nog technologische vernieuwing hebben daar nauwelijks verandering in gebracht. Tradities en rituelen worden overal in het land met eerbied in stand gehouden. Ze verankeren niet alleen de maatschappelijke verhoudingen, maar ze hebben ook een remmende invloed op ontwikkelingen die op verbetering gericht zijn. Daardoor wordt de toekomst van iedere generatie telkens vastgelegd en daarmee voor velen het lot voor het leven bepaald. Zo blijven onwetenden onwetend en kanslozen kansloos. Ieder aspect van het dagelijkse leven in India is zo verweven met traditie, religie en machtsverhoudingen dat het lot van veel mensen daardoor bepaald wordt. Je bent geboren om te doen wat je doen moet, is een heersende opvatting die onveranderbaar lijkt. Er zijn organisaties die dit proberen te doorbreken. Eén ervan is de Stichting Kabir. Deze zet zich in voor achtergestelde groepen. Mijn naam is Chotelal Bharti en ik ben MSW. MSW प्रीवियस का छात्र हूँ. MSW का मतलब होता है मास्टर ऑफ सोशल वर्क. और सोशल वर्क में जो भी पढ़ाई होती है उसका नॉलेज से हम लोग ये इन बस्तियों में इस तरह के कार्य करते हैं. और ये कार्य हम अपने कॉलेज टाइम के अलावा करते हैं. हमारा जो ये स्कूल बना है, ये स्कूल में इन बस्ती वालों ने बहुत ही मेहनत और लगन से बनाया है. इसमें इन्हें छोटा-छोटा सहयोग देकर और इस स्कूल का निर्माण किया है. जिस स्कूल का नाम भी जुगाड़ स्कूल रखा था हमने, और क्योंकि ये पूरा टोटली जुगाड़ से बनाया गया था. ये जो हमारा स्कूल है, हम समझते हैं कि इसको 1.5 साल हो गए हैं बने हुए के. और 1.5 साल से यहाँ की, मुझे तो नहीं लगता यहाँ की कील भी नहीं गई, जबकि यहाँ पर ताला भी नहीं लगता है. यानी ये कुछ भी कहो, लोग इसको अपनी चीज समझते हैं और अपनी चीज समझकर इसकी रखवाली करते हैं. Er zijn kinderen die geen toegang tot onderwijs hebben omdat ze moeten werken of bedelen. De stichting Muskaan zet zich in om hun lot te veranderen. What happens that a child when he first comes to us or she first comes to us, she or he feels that even 10 years down the line I will probably be doing what my parents are doing because that is what I was born to do. And society has also drilled that into them, ki, listen, you are poor and you will remain poor for the rest of your existence. That can only change if the child develops some form of awareness that I have it within me to achieve whatever it is that I want. Om iets in de traditionele verhoudingen te doorbreken, wordt de vorige gebruik gemaakt van bronnen die in die traditie verankerd liggen, zoals liedjes en theater. In Rajasthan trekt een groep van muzikanten en toneelspelers daarvoor naar afgelegen dorpen. गांव में जब हम पहले जो प्रोग्राम देते थे हमारे से पहले कहीं भी तो इसको केवल मनोरंजन की दृष्टि से देखा जाता था पर अब क्योंकि हम गांव के जुड़े हुए मुद्दों को उसके बीच में रखते हैं तो लोग भी हमें पहचानने लगे और क्योंकि हमारे अपने बीच में हमें भी हम लोग उसी ग्रुप से आते हैं गांव में जो जो भी हम यहाँ के स्थानीय कार्यकर्ता सारे एक तो हम यहाँ की स्थिति से वाकिफ हैं गांव में दलितों के साथ क्या समस्याएं हैं गांव में गरीब की स्थिति कैसी होती है उसके हित में कैसे कैसे हमको डेवलपमेंट को पूरे एक गरीब तक कैसे ले जाना चाहिए उस चीज़ को जो अनुभव हम सीखे हैं उसी को पपेट्स के थ्रू लोगों में भेजते हैं गाँव के लोगों की जो समस्या होती है उनको लेके हम पपेट के माध्यम से और मास्क के माध्यम से बताते हैं तो पूरे लोग उनको मिलके कहते हैं कि इनका समाधान कहाँ होगा जैसे पानी को लेके है तो फिर बताते हैं कि खूब सारे लोग इकट्ठे हो और सरकार के पास जाओ और सरकार से योजना आती है तो बड़े लोग ही फायदा लेते हैं छोटे लोगों तक जाता नहीं है और यहाँ SWRC का मानना भी है कि छोटे लोगों तक ये योजना जाए
यहाँ रखा, werken met weinig kosten, zo dicht mogelijk bij de eigen belevingswereld, is het kenmerk van deze verschillende organisaties. Zo leent goochelen zich goed voor het ontwikkelen van kritisch denken en het uitbannen van bijgeloof. Met eenvoudige materialen wordt onderwijs mogelijk gemaakt en kunnen ook de allerarmsten bereikt worden. आज जो शिक्षा का स्तर है ये बहुत ही बिगड़ता हुआ जा रहा है और ऐसे समय में ऐसे जरूरत है आज शिक्षा महंगी होती जा रही है ऐसे समय में जरूरत है सस्ती शिक्षा की और वो सस्ती शिक्षा ऐसे बेस्ट मटेरियल से स्कूल बनाया जाता है और ऐसे यहाँ शुरू की जाती है जो लोअर कास्ट पर स्टार्ट होती है जो कम कीमत पर होती है जो बहुत सस्ती होती है और वो शिक्षा देने के हमारे जो तरीके होते हैं वो भी बहुत अलग होते हैं जिसमें कि बच्चों को बिल्कुल भी खर्चा ना लगे बच्चा एक शिक्षा के प्रति अपनी रुचि बढ़ाएं बच्चे को शिक्षा में मज़ा आने लगे शिक्षा को मनोरंजक बनाएं और उसके लिए हम लोग तरह तरह के उपाय करते हैं जैसे जिस प्रकार से हमारे पास कुछ कागज़ है कागज़ के खिलौने के माध्यम से कुछ गणित के कुछ प्रयोग समझा देते हैं छोटे छोटे विज्ञान के प्रयोग समझा देते हैं और खेल खेल में बच्चों को जैसे गीत है हम सबसे पहले गीत कराते हैं उस गीत में बच्चों को बहुत सारी चीज़ें सिखा देते हैं जो स्कूल से जो शिक्षा से संबंधित होती है जो शिक्षा के पाठ्यक्रम में होती है De Stichting Muskaan organiseert jaarlijks een aantal zang- en toneelworkshops om met kinderen gericht te werken aan hun persoonlijke ontwikkeling. हम लोग नाटक वर्कशॉप में जैसे मैं खुद भी मान के चलता हूँ कि हर व्यक्ति में या हर लड़का जो वर्कशॉप में शामिल होगा उसमें स्किल्स हैं लेकिन वो शायद एक किसी कारण से शायद परिवार में माहौल नहीं मिला है या उसकी सामाजिक स्थिति इतनी नहीं है या उसको पूरे स्ट्रक्चर ने इतना दबाया हुआ है कि वो अपना जो क्षमताएँ हैं उसको उजागर नहीं कर पाया तो मान के चलते हैं कि उसकी क्षमताओं को कैसे 7-8 दिन में आपको बाहर लाना है खास करके उसका कॉन्फिडेंस है तो उसकी बोलने की स्पीच वाली जो क्वालिटी उसकी ठीक से शब्दों को बोल पाएँ या वो जो बोल रहा है उसको 4 लोगों को ठीक से समझा पाएँ इस तरह का जो क्षमताएं हैं या उसका लिखने का है या वो सोचने का है या जो अपनी आसपास की जो बिखरी चीज़ें हैं खास करके कल्चर है विकास के मुद्दे हैं खास करके शिक्षा वाला है या बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं वो उसकी खुद की परिवार की स्थिति है वो सारी स्थिति को वो समझ तो पाए तो इस तरह का जो अलग अलग उसके अंदर जो सोच है और जो अलग अलग क्षमताएं हैं उसको हम लोग क्षमताओं को बाहर लाने का कोशिश करते हैं लेकिन मजेदार ये होता है कि शुरुआत में जो बच्चा हमारे वर्कशॉप में पहले दिन आएगा छठे या सातवें दिन पता लग रहा है कि जो हिस्से के बीच उसके मन में डर था कि मैं ये नहीं कर पाऊंगा मैं कर ही नहीं पाऊंगा कभी मैंने किया ही नहीं बदल जाएंगे बिल्कुल बिल्कुल शुरुआत के दिनों में तुमको लगता है कि ये भी क्या बात हुई कि हम लोग जो शादी में गाते हैं वो नाटक में गीत होंगे या जो मेरी माँ गेहूँ बीनते हुए गुनगुनाती है वो क्या गीत नाटक में आएगा क्या उसको ऐसे लगता है लेकिन लगता है कि नहीं हमें कोशिश करते हैं कि वो धुन या जो है वो भी महत्वपूर्ण है क्योंकि हमने देखा कि भारत में तो ये भी कल्चर है कि आपको अगर किसान बोनी कर रहा तो उसको बोते हुए भी उसमें कंसेप्ट है गीत गाएगा बिल्कुल फसल कटेगी बैसाखी के टाइम पे तो उस समय भी किसान हार्वेस्टिंग के टाइम में भी लोग गीत गाते हैं अगर कोई मरा है तो उस समय भी महिलाएं कहीं शोक वाले गीत होते हैं वो गाते हैं अगर शादी हुई है तो भी अलग तरह का गीत घर में बच्चा हुआ कुछ भी हो गीत है तो मुझे कई बार ऐसा लगता है और हम लोग उससे बातचीत भी कराते हैं कि आपके हमारे पास में कितनी चीज़ें हैं तो पूरा वो निकलवाने की कोशिश करते हैं Van generatie op generatie zijn zang- en danstradities doorgegeven als een belangrijk onderdeel van het bestaan. Het ritme van de seizoenen, de cyclus van leven en dood, lot en lotsverbondenheid, het dagelijkse leven zoals het beleefd wordt, alles wordt hierin tot uiting gebracht. Op talrijke volksfestivals in India wordt dit levend gehouden.
De muzikanten en de theatermensen van het Barefoot College zijn vrijwel allen afkomstig uit traditionele artiestenfamilies. Veel vaardigheden zijn van vader op zoon doorgegeven, maar worden ook voortdurend aangevuld. Kyunki Tilonia mein yahan rural development ke bahut sare activities yahan chal rahe hain, to yahan apne aap mein khud mein apne aap mein school ka seekhne jaisa mahol hai. To hum log yahan ye theater group दिन में पपेट बनाना और कोई स्क्रिप्ट बनाना या फिर बाहर से आए हुए लोगों को यहाँ के काम के बारे में बताना, ये करते रहते हैं. पर इसके साथ साथ और जो काम जो तिलोनिया में हो रहे हैं, जैसे हेल्थ वर्कर का कहीं ट्रेनिंग चल रहा है, स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं का, तो उसके बीच में हम उस ट्रेनिंग वर्कशॉप में पहुँच जाते हैं. तो वहाँ पहले हम सुनते हैं कि गाँव में लोग हेल्थ की दृष्टि से क्या क्या सोच रखते हैं, और कुछ पुराने कुछ अंधविश्वास और कुछ रूढ़िवादियाँ जो अभी ठीक नहीं है वो भी वहाँ पर डिस्कस होता है. तो उन सारी चीज़ों को हम सीखते हैं, और वहाँ उन चीज़ों को सीखते हुए वहीं एक हेल्थ हाइजीन के लिए गीत लिख देते हैं, या उस पर एक छोटी सी कहानी उन्हीं घटनाओं को सुने हुए को हम पपेट शो के जरिए उन्हीं के बीच में रख देते हैं, जिससे हम भी सीख जाते हैं और हमारे अनुभव से उनके बीच में हम पपेट शो से और गीतों से हमारे अनुभव को भी उनके बीच में शेयर करते हैं. तो हम लगातार अलग अलग जो एक्टिविटीज है उनके साथ जुड़ जुड़ के हम भी सीखते हैं. Een paar keer per week rijdt de jeep met spelers en materiaal naar afgelegen dorpen. Terwijl de groep hier het podium opbouwt, wordt een grote waterplas op het plein opgemerkt. Een enorme verspilling in een streek waar het 4 jaar niet heeft geregend. Daar zal men in de voorstelling zeker op ingaan. Hallo, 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 Martin, hallo, hallo. De belangstelling van de dorpelingen is groot. Het hele plein is volgelopen. Ongeveer 500 mensen van jong tot oud. Kinderen vooraan, vrouwen en mannen apart. Oh,
कई नाम है करतार मल करतार मल कौन को बाप रे अरे भूल गए थारे पिताजी का नाम है रामदन जी Om de doeltreffendheid te vergroten, worden de dorpsbewoners vaak ook zelf betrokken bij de opvoeding. Poppenspel is een van de beste middelen om de mensen subtiel een spiegel voor te houden. Reeds in de 15e eeuw schreef de Indiaanse filosoof en mysticus Kabir gedichten en liederen die nog immer actueel zijn. De inhoud richt zich onder andere op de bewustwording van het bestaan. Aaj bharatiya samaj mein bahut sari aisi kurutiyan hain, roodi hai. Jahan par samaj ke kuch log ikhatte hote hain, wahan par is prakar ke bhajanon ka aayojan karwa kar aur is prakar ke bhajan ke madhyam se समाज में उन कुरूतियों को तोड़ना और समाज में कुछ बदलाव लाना समाज को विकास की ओर ले जाना इसके लिए हम बाहर यहाँ से मंडली लेकर बाहर भी जाते हैं और बाहर की मंडलियों को यहाँ पर बुलाते हैं और इस तरह के भजन के आयोजन करवाते हैं और समाज के लोगों में एक जन जागृति लाने का कार्य As far as using theatre and music is concerned, theatre and music are two of the most powerful mediums that I have come across till today. So when you walk into with a bunch of children and when you sing a song, which the children can participate in, or which the children find is fun, then you have an instant bond with them. You know, they look at you as, "Achha, ye toh wo bhaiya hai jo hume gaane gaate hai, aur gaane gaane mein bahut maza aata hai." So this is that person who comes and, you know, we have a lot of fun with him. So they enjoy that. A child sings a song about poverty and suddenly realizes, hey, this song is about me. You know, someone out there actually thinks that I exist and he's written this song for me. You know, we sing a song about violence against women and the child suddenly realizes, oh, this is what happens in my house. So he says, okay, there are people who think about me and, you know, they are writing songs about me. Similarly with theatre. Theatre, A, it serves the purpose of communicating to various people about what these people how they exist, where they live, the problems that they face. And secondly, I think the most important thing that theatre does is that it gives children a tremendous amount of confidence in themselves. You know, so all these things add up and somewhere the child realizes that I have it within me, that there is this potential within me which is waiting to come out. And I just need that forum. So theatre is giving me that forum. Music is giving me that forum. Om de drempel laag te houden, gaan de mensen van de Stichting Muskaan zoveel mogelijk naar de mensen zelf toe.
राजा जी का डोला हो डोला हो डोला राजा जी का हो डोला हो डोला हो डोला हो डोला हो डोला हो राजा जी का डोला हो राजा जी का डोला जी का डोला ओ डोला ओ डोला ओ डोला हो राजा जी का डोला ऊंची नीची तेरी मेरी सड़कों पे लिए चले जाए हो राजा जी का डोला ओ राजा जी का डोला हैया ना हैया हैया ना अभी हम लोग जिस जगह में बैठे हैं इस जगह का नाम है गंगानगर। भोपाल में बहुत सारी बस्तियां हैं, उनमें से एक बस्ती ये है और गंगानगर में ये जितने भी लोग आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, ये सब गोंड जाति के लोग हैं। इनके करीब 60 घर हैं, तो इनके साथ हम लोग यहाँ काम करते हैं। एंड वी हैव क्लासेस विच रन ओवर हियर, वी हैव वीमेन हु रन द इनकम जनरेशन प्रोग्राम फ्रॉम हियर, सो वेरियस एक्टिविटीज़ कैरी ऑन हियर एंड वी कम हियर एवरी डे। सो आई मीन दिस इज़ लाइक मे बी एन एक्सटेंडेड फैमिली ऑफ मुस्कान, इट्स नॉट की यू नो दिस इज एन एक्सटर्नल थिंग फॉर अस। हमारे अपने बीच की बात मैं आपको बताऊं कि हमारे बीच में जो ट्रेडिशनल जो ग्रुप हैं और हम अलग अलग समुदाय से अलग अलग जाति के से जुड़े हुए लोग यहाँ एक साथ काम करते हैं, तो लोग एक तरफ से कहते हैं कि आप ऐसे कैसे करते हैं, पर हम करते रहते हैं, काम करते रहते हैं, काम करते रहते हैं। उसके बाद हम कहना क्या चाहते हैं लोगों के बीच में, हमारा जो शिक्षा का जो असर है उन पर सीधा ये दिखता है, तो बाद में फिर वो हमको आज की स्थिति में सबको बराबर दृष्टि से देखते हैं। और कुछ भी गाँव में कोई कार्यक्रम है, कहीं बच्चों के कोई मेला है, कोई महिलाओं का कोई फंक्शन है, गांव में कोई पूरा गाँव ही कोई कार्यक्रम है, तो उसमें हमको इनवाइट करते हैं, सबको सबको बुलाते हैं और हम साथ वहां जाते हैं। पता नहीं टांगड़ो घंटा के बैंक आ देख ले उन्हें कहो ना रोता परे लोग आने का है सांची करी में लोग आने सुना भाई कई बात है। Het spel wordt ter plekke aan de dorpsomstandigheden aangepast. En er wordt niet geaarzeld om naast actuele ook gevoelige onderwerpen aan de orde te stellen. Zoals de rolverdeling tussen mannen en vrouwen. मैं तुम्हारी मौत मैं खुद आया हूँ
Na afloop van de avond ontstaan er vaak discussies die de dorpelingen verder aan het denken zetten. Gebruikmakend van het waardevolle in tradities en inspelend op wat leeft onder de mensen. Zo komt met eenvoudige middelen hier en daar verandering tot stand. De onwetenden wetend maken, de kanslozen een kans geven. Het is een eenvoudig doel, maar moeizaam en complex in India. जैसे इस तरह की शिक्षा के बाद अब ये प्रश्न उठता है कि मैं इसको क्यों करता हूँ या हमारे साथी इसको क्यों करते हैं तो एक हमारे अंदर एक मन में एक पीड़ा है एक मानवीय भाव है हमारे अंदर ऐसे बच्चों को देखते हुए हमें ये लगता है कि वाकई में इनकी शिक्षा पर काम होना चाहिए क्योंकि दिनों दिन देश की आबादी बढ़ती हुई जा रही है और ऐसे बच्चों की जो संख्या है वो भी बढ़ती जा रही है कौन पढ़ाएगा इसको Maatschappelijke verhoudingen verschuiven, maar langzaam en niet voor iedereen gelijk. De vraag is hoe oud en nieuw zullen samengaan op de drempel van een nieuw technologisch tijdperk. Zeker is dat verandering niet langer zal uitblijven. Want als het vlammetje van de bewustwording eenmaal is ontstoken, wordt de toekomst onvermijdelijk anders. Losgemaakt van bindende tradities. MUZIEK